बहुत खराब शब्द है सर। सर सर ऐसी गुलामी घुसी हुई है हमारे यहाँ। मैं कार्यालयों में जाता हूँ तो एक ही शब्द सुनता हूँ, यस सर, ओके सर, राइट सर, वेरी गुड सर, फाइन सर, सर सर। मालूम है सर क्या है? ये जो SIR सर शब्द है, ये अंग्रेजी का शब्द है, मूलतः अंग्रेजी का है। और ये शब्द आया है पदवी से। एक पदवी होती है जिसको सर कहा जाता है इंग्लैंड। लेकिन कोई अच्छी पदवी हो तो बोलने में मजा भी आएगा, अच्छा भी लगे। ये पदवी क्या है वो जान लो। पूरे यूरोप में एक मूल परंपरा है जिसको आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। दूसरों को गुलाम बनाकर रखने की परंपरा हजारों साल तक यूरोप में रही है। उस गुलामी की परंपरा में से निकला है सर। जिनके गुलाम सबसे ज्यादा हैं वो सर की उपाधि से विभूषित किए जाते हैं।